जय परशुराम। अभी ठंडी का मौसम शीतकाल चल रहा है और इस मौसम में शीतकालिक जितनी भी बीमारियां होती है अधिकांशतः कफ के रोगों के कारण से होती है। और कफ के निवारण के लिए आयुर्वेद का एक बहुत ही पुराना नुस्खा जो है फार्मूला है, जो सभी ग्रंथों में प्राय उल्लेखित मिलता है। और इसके प्रयोग से आप सभी प्रकार की पुरानी हो नई हो कफ के लिए प्रयोग कर सकते हैं। खांसी, श्वास, दमा और एलर्जी, साइनस, इनमें जो है आप इसको बहुत सुव्यवस्थित रूप से प्रयोग करके और आप अपने आप को लाभान्वित कर सकते हैं। और इसका लाभ निश्चित रूप से मिलता है। जो आज हजारों हजारों सालों से निर्दोष रूप से सभी प्रकार की उम्र के लोगों के लिए, सभी प्रकार की अवस्थाओं के लिए ये बहुत ही कारगर साबित होता है। इसमें मिश्री का प्रमाण होने से इसे डायबिटीज़ के रोगी को जहाँ तक हो नहीं देना चाहिए। बाकी सभी को आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। इसका फार्मूला इस प्रकार से है: दालचीनी 1 भाग, इलायची 2 भाग, इलायची छोटी लेनी है, हरी इलायची लेनी है। और उसके पश्चात जो है पीपली कहते हैं, वो 4 भाग लेनी है। बंसलोचन 8 भाग लेना है। मिश्री 16 भाग लेनी है। और जो भी आप प्रमाण लेंगे उसको ग्राम के हिसाब से लेंगे। तो जैसे दालचीनी 10 ग्राम लीजिए, छोटी इलायची 20 ग्राम लीजिए, पीपली 40 ग्राम लीजिए, बंसलोचन 80 ग्राम लीजिए और मिश्री 160 ग्राम। इसी रेशियो के द्वारा आप इसको अपने घर में बना करके रख सकते हैं। और शहद और विषम प्रमाण में गाय का घी मिला करके भी इसको लिया जा सकता है। जो रोगी की अवस्था के अनुसार दिन में 2 बार या 3 बार भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये निर्दोष है। आप सभी लोग अपने आप को लाभान्वित करें इसके द्वारा। ये शीतोपलादी चूर्ण कंपनियों के द्वारा तैयार भी मिलता है और इसे आप घर में भी बना सकते हैं। जय परशुराम।